हाय दोस्तों, आज जो वीडियो लेने कर आया हूँ वो इस प्रकार है कि कीवा कीवा कफ सिरप। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूँ कि हमारे यूट्यूब चैनल कीवा इंडस्ट्रीज़ को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और आज की वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको बता दूं कि बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि आपके इस तरह की कुछ वीडियो आती रहती हैं और मैं डालता रहता हूं। तो शुरू करते हैं। कीवा कफ सिरप यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जानी जाती जड़ी बूटी है। जड़ी बूटियों से मिश्रण तैयार किया गया है जो सर्दी, खांसी, श्वसन संक्रमण, फ्लू, गले में खराश आदि के इलाज के लिए विशेष है। इसमें जो विशेषता है वो ये विशेषता है कि इसमें कोई नशा नहीं है, इसलिए इसका इस्तेमाल करने से कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और पारंपरिक फार्मूला से तैयार किया गया है। यह एक एलर्जी विरोधक है और रक्त का जमाव होने से रोकता है। इसमें जो मौजूद है, इसमें मौजूद है अंध, दोटा, वासाका, तुसली, पिपली, अदरक, कटेरी, कपूर, कचेरी, मुलेठी, मेथा, पिपरीटा, शहद। इसका प्राइस है 59 रुपया, 59 रुपये इसका प्राइस है। 100 ml है। इसमें उपयोग करना है बच्चों के लिए आधा छोटा चम्मच और बड़े के लिए एक एक चम्मच सुबह शाम देना है। तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये कीवा कफ सिरप, ये कीवा कफ सिरप, यानी कीवा हर्बल कफ सिरप। तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आने वाली वीडियो अच्छी होगी। अगर किसी भी भाई को खांसी, बुखार, जुकाम हो तो वो हमारी इस वीडियो से ये मंगा सकता है। हम उसे उसके घर तक पहुंचाने की सहायता रखेंगे। और मैं बताना चाहता हूं कि अगर आपको कोई परेशानी ना हो तो आप हमारे गढ़मुक्तेश्वर में हमारा कीवा स्टॉक पॉइंट है। आज मैं उस स्टॉक पॉइंट के दर्शन कराना चाहता हूँ। ये है दोस्तों हमारा स्टॉक पॉइंट। ये हमारा स्टॉक पॉइंट है दोस्तों। इसमें हर प्रकार की दवाइयाँ हैं। ये देखिए, ये हमारा स्टॉक पॉइंट है, ये इधर है। ओके, हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ओके, जय हिंद।